अच्छी खासी जिंदगी चल रही थी, फिर मैंने बैंक में जॉब कर ली। सर जी मेरा खाता चेक कर दियो। नहीं हो पाएगा, सर्वर डाउन है। तो मैं थोड़ी देर बैठा हूँ, चार्जिंग पे लगा लो। अरे ऊपर से सर्वर नहीं आ रहा भैया। तो कोई बात नहीं है, दरवाजे से बुला लो, दरवाजा तो खुला। अरे दल्ले थोड़ा सा पागल है क्या? और सबसे पहले तो तू अपनी केवाईसी करवा। डॉक्टर ने सीटी स्कैन को कहा, अब मेरे दिमाग में कीड़ा है। अरे खाते की केवाईसी कह रहे हो पागल आदमी। लिया यार, खाते की भी जांच होने लगी। अरे हट रहे साइड में को। अरे दादा आराम से। लल्ला चेक करिए, मेरे खाते से पैसे कट गए। दादा आज नहीं चेक हो पाएगा, आज कंप्यूटर काम नहीं कर रहा है। तो तू तो कर रहा, तू कर, कंप्यूटर हरामी के पैसे कटेंगे। फंस गया यार मैं। अच्छा ये बताओ दादा, तुम्हारे खाते की केवाईसी है? ना लल्ला, खाते की खाली किताब है। दादा मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ लिया, तुम्हारा बैंक में आधार कार्ड लगा है? तेरी जान कसम, आधार कार्ड नहीं, छोटा वाला लौंडा लगा। मेरा हिसाब करिए।